ऐसा खतरनाक पक्षी जो अपने से बड़ी मछलियों को आसानी से निगल जाता है। इस पक्षी का नाम ग्रेट कर्मोरेंट है। देखिए कैसे इसका इस्तेमाल एक मछुआरा कर रहा है मछली पकड़ने के लिए। उसने ऐसे बहुत सारे पक्षियों के गर्दन में रस्सी बांधकर समुद्र में छोड़ दिया है। जैसे ही वो पक्षी मछली को पकड़ते हैं, ये मछुआरा रस्सी के सहारे उन पक्षियों को अपनी तरफ खींच लेता है और उनके मुंह से वो मछली निकाल लेता है। गर्दन में बंधी रस्सी के कारण ये मछली को निगल नहीं पाते हैं। है नहीं ये कमाल का टेक्निक मछली पकड़ने के लिए। इसमें आपको जाल भी नहीं फैलाना पड़ेगा और कांटा भी नहीं लगाना पड़ेगा।